मोटर सही है, मोटर चलते हैं, मोटर चल। वो इसमें मसला है, क्या नाम है, इसको पानी का बस मसला है, बस पानी का। हाँ ला इसका नल उधर मिस्त्री जान दे, नल चकवाल भी ले आओ। चकवाल भी में जाऊँ। हाँ वो भी नल ले आओ, मिस्त्री ले आने हाँ। चकवाल का, ए चकवाल सही हुए वो वापस कर छोड़ से। वो चकवाल कौन सा बड़ा होगा छोटा हुआ? उन्होंने पता है बस। अच्छा, कितना इंच का है ये? मेरा ख्याल है इंच उसी 1 इंच वाला, उन्होंने पता है बस कि वो पंप भी लगे पंप भी लगा है। और ए भी सारे रात चालू, क्या नाम है, वो पानी चालू था ना? हाँ पानी शायद भी ठीक है, बस अचानक ये काम आ गया है ना।